Hello students, welcome to my YouTube channel, the English teacher Brijesh Pandey, and I know you were eagerly waiting for me for my new video, so I am present today. And today in my video I will explain you how a pilot who was also a narrator had been lost in a stormous clouds. So बच्चों, आज की ये वीडियो जो है बहुत ही अच्छी होने वाली है बिकॉज इट्स ए शॉर्ट स्टोरी बेस्ड वीडियो एंड आल्सो इन दिस स्टोरी एक जो पायलट होता है वह तूफान में खो जाता है, काले बादलों में खो जाता है, वही नरेटर भी है। तो नरेटर का नाम नहीं पता चलता है इसमें, लेकिन इसमें चैप्टर का नाम आपको जरूर पता चलेगा। चैप्टर का नाम है द ब्लैक एरोप्लेन। ठीक है, तो जो ब्लैक एरोप्लेन है बच्चों, ये फ्रॉम द फर्स्ट फ्लाइट दैट इज योर प्रिस्क्राइब्ड बुक, उससे ली गई है। थर्ड चैप्टर से है, पार्ट 2 है बच्चों। इसके पहले मैंने जो आपको बताया था ऑफ हिज फर्स्ट फ्लाइट, जिसमें एक सीगल जो था उसके उड़ने के प्रयासों पर वह चैप्टर आधारित था, तो उसको आपको इसके पहले वाले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया था। लेकिन आज की जो वीडियो होने वाली है यह एक ऐसे पायलट की वीडियो है जो एक नरेटर है और वो अपने उड़ने के समय के कंडीशंस को बताता है कि किस तरह से वह रहस्यमय ढंग से उन तूफानों से घिर गया था, फिर किसी अन्य ब्लैक एरोप्लेन के पायलट ने उसकी जान बचाई थी। तो बच्चों, लेट्स स्टार्ट अबाउट दिस स्टोरी, दैट्स द वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी बट वेरी शॉर्ट स्टोरी। ओके बच्चों, तो देखिए ये जो प्लेन उड़ाने का समय पहले इसको बताते हैं। एक्चुअली द पायलट वाज वेरी हैप्पी बिकॉज ही वाज सो जॉयस दैट ही विल गो टू हिज कंट्री दैट्स नेम इज इंग्लैंड। he was from England and he was flying from France। तो वो फ्रांस से उड़ान भरता है। ठीक है, फ्रांस से उड़ान भरता है। उसकी जो एरोप्लेन है, प्लेन का नाम है डकोटा इज अ वेरी ओल्ड फैशन प्लेन, दैट इज वेरी ओल्ड प्लेन एंड दैट्स इंडिकेशन इज, यहाँ पर उस प्लेन का नाम भी दिया गया बच्चों, आप यहाँ पर देख सकते हैं डकोटा DS-088। आपको बच्चों ये नाम याद रखना है क्योंकि इसको अगर आप नाम याद रखेंगे तो प्रॉपरली आप लिख पाएंगे एग्जाम में। ठीक है, तो ये जो है प्लेन्स नेम है डकोटा DS-088। ये टाइमिंग क्या था, उसमें टाइम 1:30 थे, यानी 1:30 AM, मतलब कि ये मॉर्निंग का टाइम था। और यहाँ पर पायलट जानता था he was dreaming of his breakfast in his country also। वह इंग्लैंड में सोच रहा था कि with his family he will be in company with his family in the next morning on the table of breakfast। तो वो सोच रहा था कि बस सुबह हो जाएगी, मैं उड़ान भरा हूँ, रात का समय है, 1:30 है, मैं अभी स्काई में अपना उड़ान भर रहा हूँ, लेकिन जल्द ही मैं अपने कंट्री में होऊंगा, अपने परिवार वालों के साथ होऊंगा और ब्रेकफास्ट की टेबल मिलेगी जहाँ पर मैं अपना फर्स्ट क्लास इंग्लिश ब्रेकफास्ट मौज से उड़ाऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है जो पायलट है दैट इज ऑल्सो नरेटर। तो नरेटर जो है बहुत ही उत्सुकता वॉज हैप्पीली, वो आसमान में उड़ान भर रहा है। 1:30 AM का टाइम है, आसमान बिल्कुल साफ है। जो चंद्रमा है यानी कि मून कहाँ से आ रहा है, फ्रॉम द ईस्ट डायरेक्शन इज कमिंग अप टू हिम, यानी फ्रॉम बिहाइंड हिम फ्रॉम द ईस्ट डायरेक्शन। तो पूरब से जो है चंद्रमा निकल रहा है, उसके ऊपर है पीछे से, और साथ ही साथ वहां पर क्या दिखता है कि इन द स्काई देयर आर ब्राइट स्टार्स शाइनिंग, तो यानी कि तारे चमक रहे थे। ठीक है, तो तारों की चमक है और साथ ही साथ वो जो है नेटर सोचता है कि आज का ये आसमान बहुत ही अच्छा है, बहुत ही साफ है, क्लियरेंस है, सब कुछ एकदम, कोई भी क्लाउड नहीं है, बादल का एक टुकड़ा नहीं दिख रहा है, यानी मौसम बहुत साफ है। और वह इमेजिन कर रहा है कि किस तरह से वह जल्द ही अपने परिवार के साथ होगा नेक्स्ट मॉर्निंग में, क्योंकि 1:30 AM हो रहा है, तो जाहिर सी बात है कि जल्द ही वह अराउंड 5:30 या 5 to 6 AM पहुंच जाएगा, अपने परिवार के साथ हो जाएगा और ब्रेकफास्ट करेगा मॉर्निंग का। तो वह इसी ख्याल में खोया हुआ है, वह काफ़ी इमेजिन करता है और साथ ही साथ वो सोचता है कि यहाँ फ्रांस के जो दिन है वह रिमेंबर करेगा, यहाँ के बिताए गए दिनों को याद करेगा, बिकॉज ही वॉज गोइंग फॉर हिज हॉलीडेज इन इंग्लैंड। तो वह सोचता है इन सब ख्यालों में डूबा हुआ है। ठीक है, तो फिर उसको लगता है, वह सोचता है कि क्यों ना जो है पेरिस कंट्रोल टावर जो है उससे संपर्क किया जाए। तो उसने रेडियो पर कॉन्टेक्ट किया पेरिस टावर से और उससे पूछा, उसको बताया कि आई एम ऑन माई वे टू इंग्लैंड, सो प्लीज सजेस्ट मी। तो उसने वहाँ पर जो पेरिस कंट्रोल था उसने इन्फॉर्म किया पेरिस कंट्रोल को दैट ही वॉज ऑन हिज वे टू इंग्लैंड। और वहाँ पर पेरिस कंट्रोल ने क्या किया, इंस्ट्रक्ट किया कि आपको टर्न कर लेना है, 12 डिग्री पर टर्न करना है आपको, अपना जो एरोप्लेन है उसको 12 डिग्री पर घुमा लीजिए और कहाँ घुमाना है, इन द वेस्ट डायरेक्शन। तो वो सोचता है ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो उसने ऐसा ही किया। जो नरेटर है, जो कि पायलट है, वो उसने क्या किया, अपने डकोटा प्लेन को 12 डिग्री पर वेस्ट की तरफ, वेस्ट डायरेक्शन में उड़ा लिया और वो सोचता है कि बस अब मेरी यात्रा सुखमय होगी, जल्द ही मैं पहुंच जाऊंगा इंग्लैंड, अपने फैमिली वालों से मिलूंगा। बहुत ही अच्छा, बहुत ही खुश मिजाज था वह, वेरी हैप्पी इन मूड। तो वह चलता जाता है। तभी क्या होता है, सडनली कुछ अलग सा होता है, बिकॉज ही वॉज ऑन हिज वे, पेरिस वॉज लेफ्ट 150 किमी बिहाइंड। उसके पीछे जो था
पेरिस छूट चुका था, वो फ्रांस के ऊपर उड़ान भर रहा था। ही वॉज ओवर फ्रांस इन द स्काई, लेकिन फ्रांस उसके ऊपर, फ्रांस को नीचे से देख सकता था कि सामने नीचे फ्रांस है, फ्रांस कंट्री पड़ी हुई है, लेकिन फ्रांस के ऊपर उड़ते उड़ते वो पहुंच गया कहाँ, 150 किलोमीटर फार अवे वो पहुंचता है। 150 किलोमीटर पीछे छूट जाता है पेरिस सिटी, और 150 किलोमीटर जैसे ही पहुंचता है, आगे पहुंचता है, तो उसको क्या फील होता है, क्या देखता है वह, देन सडनली saw the storm clouds, the fuel was not much, यानी कि उसने देखा कि सामने स्टॉर्म था, ब्लैक माउंटेन नहीं थे बल्कि ब्लैक माउंटेनस क्लाउड्स थे, यानी कि काले पहाड़ जैसे बादल सामने आ गए। एंड देयर वाज नो व्यू आउटसाइड, ही कुड नॉट सी आउटसाइड व्हाट वाज इन फ्रंट ऑफ हिम, तो वह सामने कुछ देख नहीं पा रहा था, कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा था उसको कि अब कैसे, कहाँ, किधर, किस डायरेक्शन में किधर जाऊं। वो सोच रहा था कि अगर मैं इधर उधर घुमाता हूँ, नॉर्थ साउथ अपना प्लेन ले जाता हूँ, तो जाहिर सी बात है उसके पास पेट्रोल या कह सकते हैं फ्यूल बहुत कम मात्रा में होगी। एंड आल्सो उसका जो फ्यूल था वह भी वेरी नॉट प्रॉपरली, नॉट इन सफिशिएंट अमाउंट कर सकते हैं, उसके पास जो फ्यूल था वह भी प्रॉपरली नहीं था। उसने सेकेंड टैंक को स्विच कर लिया था। सेकेंड ट्यून जो होता है, जो प्लेन में होता है ना, उसके प्लेन में 2 टैंक थे पेट्रोल या फ्यूल के, तो उसने उसका फर्स्ट टैंक खत्म हो चुका था, सेकेंड टैंक के फ्यूल को उसने स्विच ऑन किया था, और उसको लग रहा था कि अगर मैं ज्यादा एक्सपेंड करूंगा, एक्सपेंड का मतलब ज्यादा विस्तार से इधर उधर घुमाऊंगा प्लेन को इन स्टॉर्म से बचने के लिए, तो जाहिर सी बात है कि मेरे पास उसमें डकोटा एयरप्लेन जो कि ओल्ड एयरप्लेन है, उसमें कोई पेट्रोल या फ्यूल नहीं बचेगा, तो भी मैं बेकार हो जाऊंगा, यानी कि एक्सीडेंट का शिकार हो जाऊंगा। तो उसने क्या किया, उसको लगा कि क्यों ना पीछे चला जाऊं, क्यों ना वापस पेरिस सिटी की तरफ लौट जाऊं, लेकिन वह एक चीज इमेजिन करता है कि क्या वह पीछे पेरिस भी जा पाएगा, क्योंकि उसके पास तो फ्यूल भी नहीं है प्लेन में। तो बच्चों क्या करता है वो सोचता है कि साथ ही साथ वो क्या सोचता है कि अगर मैं पीछे गया भी एनी हाउ, तो मेरा फैमिली से मिलने का जो विचार है वो समाप्त हो जाएगा, यानी मैं अपने फैमिली वालों से नहीं मिल पाऊंगा। एंड माई लवली एंड डिलीशियस टेस्टी ब्रेकफास्ट दैट वाज वेटिंग मी ऑन द ब्रेकफास्ट टेबल इन इंग्लैंड विल नो कम टू मी सून, तो मैं उसको पाने में भी असमर्थ हो जाऊंगा, मुझे वो नहीं मिलेगा, मैं अपने परिवार वालों के साथ अपना दिन नहीं बिता पाऊंगा और अपना ब्रेकफास्ट नहीं कर पाऊंगा। सो ही डिसाइडेड टू टेक द रिस्क, उसने क्या किया कि वह सोच लिया उसने कि कुछ भी करके मैं ये रिस्क लूंगा, मैं अपने फैमिली मेंबर्स को अपने कंपनी के साथ, फैमिली के साथ जो है बैठ के अपना ब्रेकफास्ट करूंगा, साथ साथ अपने कंट्री को लौटूंगा। उसने डिसीजन ले लिया था एंड इट डिसीजन वाज वेरी रिस्की, तो वो जानता था कि बहुत ही जोखिम भरा है, लेकिन उसने रिस्क ले लिया। ठीक है बच्चों, तो रिस्क लेता है और चल देता है उन काले बादलों में। ठीक है, आगे काले बादल थे, घिरे हुए थे, कहीं से कोई भी रे ऑफ होप नहीं नजर आ रही थी, सब कुछ ब्लैक ब्लैक, कुछ नहीं दिख रहा था। वो आगे बढ़ रहा था, ठीक है, तो आगे जाते जाते वो चल दिया था, उसमें उसका फ्यूल भी समाप्त होने वाला था। तभी क्या देखता है वह, एरोप्लेन जंप एंड ट्विस्टेड, यानी जो उसकी जहाज थी वह जंप कर रही थी, आगे बढ़ रही थी, ट्विस्ट कर रही थी, इधर उधर घूम रही थी, पलट रही थी, लेकिन ट्विस्टिंग करने के साथ साथ उसने सोचा कि क्यों ना एक बार जो है फिर से संपर्क साध लिया जाए पेरिस टावर से। तो उसने क्या किया, उसने रेडियो से संपर्क करने का प्रयास किया, बट रेडियो हैज गॉन, यानी कि रेडियो बिगड़ चुका था, खराब हो चुका था, इट वॉज टोटली ruined, ये समाप्त हो चुका था, बिगड़ गया था। तो उसने क्या किया, उसने कंपास देखा, कंपास में देखा कि डायरेक्शन क्या चल रहा है, डायरेक्शन कैसे दिखता, क्योंकि कंपास भी तो खराब हो चुका था, इट वॉज ऑल्सो गॉन। तो एंड अदर इंस्ट्रूमेंट्स ऑलरेडी वर नॉट वर्किंग प्रॉपरली, कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स का कोई भी कुछ यूज नहीं कर पा रहा था, सब कुछ इन वैन, सब कुछ फॉल्टी था, सब कुछ बेकार था, बिगड़ा हुआ था, कुछ करके भी वह कुछ नहीं कर सकता था, यानी कि उसके सारे इंस्ट्रूमेंट्स, उपकरण सब कुछ खराब थे। तो उसने वह कांटेक्ट भी कैसे करता जब सारे इंस्ट्रूमेंट्स खराब हो, तो वह संपर्क भी नहीं कर पाया, कहाँ, पेरिस टावर से। ठीक है बच्चों, फिर देखिए क्या होता है कि कंपास एंड रेडियो वाज गॉन, द ब्लैक एरोप्लेन कम्स हैविंग नो लाइट्स ऑन इट्स विंग्स, तो उसको क्या दिखता है कि फ्रॉम हिज साइड ही लुक्स आउट, देन ही सीज दैट another airplane was coming beside him and to next to him, and the pilot was under the plane was showing him the path, यानी he was saying him to follow him just back to him। तो उसने उसके अंदर एक पायलट था, ब्लैक एरोप्लेन उसके बगल में आता है, ब्लैक एरोप्लेन का जो पायलट होता है वो उसको बोलता है कि मेरे पीछे आओ, यानी हाथ हिलाता है अंदर से कि आ जाओ पीछे, फॉलो करो मुझे। तो ब्लैक एरोप्लेन उस काले बादलों में उसको दिख जाता है, दैट वाज अ मिस्टीरियस वे। तो उसको लगता है कि कोई ना कोई है जो मेरी हेल्प करना चाहता है, मेरी मदद करना चाहता है। तो क्या करे बेचारा, आगे उसको कोई रास्ता नहीं बचता, तो सोचता है क्यों ना इसका पीछा ही कर ले, क्योंकि इस अजीब सी परिस्थिति में अपनी जान बचाने का तो यही एक उपाय था ना।
तो वह उसके पीछे लग जाता है एंड ही फॉलोज बैक टू हिम, आगे पीछे पीछे जाता है उसके, ठीक है। लेकिन ये कुछ लगभग हाफ एन आवर तक की यात्रा करते हैं दोनों। हाफ एन आवर की यात्रा करने के बाद उसको लगता है कि देयर वॉज नो फ्यूल इन हिज टैंक आल्सो, इट वॉज गोइंग टू फिनिश इन ओनली 10 और 5 मिनट्स। तो मतलब 10 और 5 मिनट में इसका जो फ्यूल था वो भी समाप्त होने वाला था। क्या कर बेचारा, अब भी वो बेसहारा है, गिरने को है, गिर जाएगा, मर जाएगा, प्लेन तबाह हो जाएगा, उसकी जिंदगी समाप्त हो जाएगी। उसका जो इमेजिनेशन है परिवार वालों से मिलने का, परिवार से भी नहीं मिल पाएगा, साथ ही साथ वो वापस फ्रांस भी नहीं लौट पाएगा, ठीक है। तो सोचता है चलो रिस्क तो ले ही लिया है, क्या होगा देखा जाएगा, चल देता है। लेकिन तभी रे ऑफ होप उसको नजर आ जाती है, यानी कि आशा की एक किरण उसको नजर आ जाती है। वो क्या देखता है सामने कि देयर वर 2 लाइट रेज बिफोर द आइज ऑफ हिम, यानी वो देखता क्या है कि पायलट से द ब्लैक एरोप्लेन कम्स हैविंग नो लाइट्स ऑन इट्स विंग्स। जो ब्लैक एरोप्लेन था उसके अंदर तो लाइट नहीं थी, न तो उसके विंग्स पर था, नहीं कहीं था, लेकिन उसको जो पायलट था वो दिख रहा था। लेकिन द पायलट सेड टू फॉलो हिम, followed him for half an hour and looked down for 2 straight lines at lights. It was airport. तब इसको क्या लगता है कि सामने 2 straight lines दिखती है, it was a long route lights। उसको लगता है कि ये लंबी स्ट्रेट 2 लाइनें क्या है, उस पर लाइट जगमगा रही थी। वह समझ जाता है कि कुछ नहीं, ये जो काले बादल हैं ये हट गए हैं सामने से और मुझे दिख गया एयरपोर्ट, यानी इसको अब एयरपोर्ट दिख गया था। उस तूफानी बादल या काले बादलों के सामने जो उसके काले बादल थे वो छट गए थे और सामने उसको एयरपोर्ट सामने साफ साफ नजर आ रहा था। अब उसको लगता है कि बस करो, यही है एयरपोर्ट जहां मुझे पहुंचना है। ही बिकेम सो हैप्पी एनर्जेटिक, उसको बहुत ऊर्जा प्राप्त हुई। वो सोचता है क्यों ना अब यहाँ पर उतरा जाए, तो वहां पर वो एयरपोर्ट पहुंचता है। तभी वो सोचता है क्यों नहीं बगल वाले को, उस एयरप्लेन जो उसके बगल में चल रही थी ब्लैक वाली एयरप्लेन, तो उसको उसकी तरफ झांक कर देखता है, कोई नजर नहीं आता। देयर वाज नो एयरप्लेन इन द स्काई, नो पायलट, टू एयरप्लेन। कहाँ गया वो, किधर गया? सोचता है कि गायब तो हो गया, कहाँ गायब हो पता नहीं। चलता है नीचे, वो लैंड कर जाता है, सेफली लैंड करता है विदाउट एनी, मतलब किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं। उतर जाता है वहाँ एयरपोर्ट पे। फिर सोचता है कि चलो ठीक है, आराम से उतर गया, अब तो सब कुछ ठीक है। तो क्यों ना बेचारे जिसने मुझे मदद की, उस ब्लैक एरोप्लेन की पायलट को मैं थैंक कर दूं। वो सोचता है कि आई एम सो ग्रेटफुल दैट टुवर्ड्स दैट पायलट बिकॉज ही शोड मी द पाथ, शो मी द वे इन द स्काई, ही गैव मी द वे। तो उसने सोचा कि क्यों उसका जो है थैंकफुल किया जाए उसको। तो जाता है, सोचता है कि उसका पता लगाया जाए। जाता है, वहां से नजदीक ही होता है क्या, वो टावर। कौन सा टावर आपको बताओ बच्चों, बताइए कौन सा टावर, मुझे बताया, मैं बताता हूँ। वह टावर कौन सा था? वही टावर था जो उसको कांटेक्ट किया था, यानी कि कौन सा टावर, यहाँ बच्चों देख सकते हैं आप, कंट्रोल टावर, ठीक है। कंट्रोल टावर क्या होता है आपको बताना चाहिए। वो एक रडार बेस्ड टावर होता है जहाँ मॉनिटर्स लगे होते हैं, जहाँ पर आप बैठ कर देखते हैं कि वहाँ पे लोग एम्प्लॉइज काम करते हैं, वो देखते हैं कि वहाँ पर मैप्स वगैरह लगे होते हैं। वो क्या करते हैं कि वे जैसे एनी सर्कमस्टांसेस में जो जटिल परिस्थितियाँ होती हैं उसमें पायलट्स को इन्फॉर्म करते हैं, सेफली लैंड करने के लिए सजेस्ट करते हैं। तो वही टावर होता है यह कंट्रोल टावर, ठीक है, जो रडार के बेसिस पे आपको इन्फॉर्म करते हैं। तो सोचता है क्यों कंट्रोल टावर पे जाके मिला जाए। जाता है वो कंट्रोल टावर में, वहाँ कंट्रोल टावर में जाके वो मिलता है। वहाँ पर देयर ही सा यंग लेडी हु वाज सिटिंग देयर। तो उससे पूछता है कि भाई यहाँ पर जो ब्लैक एरोप्लेन मेरे साथ उतरा, लैंड किया, वो कहाँ गया मेरे साथ, उसने मुझे रास्ता दिखाया। तो जो वो लेडी थी क्या करती है, उसकी बातें सुन उसको बड़ा अजीब सा लगता है, वो हंसती है। शी स्टार्टेड लाफिंग, तो वो हंसने लगती है, कहती है कि कौन सा ब्लैक एरोप्लेन, इन दिस स्टॉर्मी स्काई देयर इज नॉट एनी एरोप्लेन एक्सेप्ट यू। मतलब आपके सिवाय कोई और एरोप्लेन इस स्काई में आज नहीं आया। आज के दिन तो मैंने बस आपका एरोप्लेन देखा, रडार पर बस आपका दिखा, और कोई किसी का भी एरोप्लेन रडार पर नहीं दिखा, ठीक है। तो ही वॉज सरप्राइज्ड, कौन, पायलट। सोचता है अरे ये क्या बात हो गई, अभी मेरे सामने था, वो कहाँ गायब हो गया। तो उसको बताता है नहीं मेरा हेल्प तो करने वाला कोई है, ब्लैक एरोप्लेन से आया था। लेकिन वो लेडी क्या कहे, उसने कहा नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर द स्टोरी इज फिनिश्ड हैविंग सम सर्कमस्टांसेस ऑफ सुपर नेचुरल थॉट्स, यानी कि इस स्टोरी में हमको मिलता है सुपर नेचुरल पावर का एहसास होता है। क्या उसको किसी ने हेल्प की थी, और इट वॉज द हेल्प फ्रॉम द यूनिवर्स, क्या ब्रह्मांड में किसी ने उसकी सहायता की थी। जैसा कि आप लोग कभी कभी देखते हैं कोई ऐसी हॉरर मूवीज होती हैं जहां पर ऐसी परिस्थितियों वाले वीडियोस दिखने को मिल जाते हैं, वही हादसा इसके साथ भी हो गया। बट हाउ, वह किसी भी तरह से, एनी हाउ ही वॉज लैंडेड सेफली ऑन द अर्थ एंड ही हैड सेव्ड हिज लाइफ।
उसकी जान बच चुकी थी बच्चों, और उसने मन ही मन में उस ब्लैक एरोप्लेन को धन्यवाद दिया और साथ ही साथ उस लेडी को बताया कि मैं तो भाई किसी के रास्ते दिखाकर ही आया हूँ, यहाँ नीचे लाख लाख शुक्र है भगवान ने बचा लिया। तो इस तरह से यह जो स्टोरी है वह अपने आप में एक मिस्ट्री छोड़ के जाती है, एक रहस्य छोड़ के जाती है, और उस रहस्य का कोई पता है नहीं। तो आप कह सकते हैं ये कैसे हुआ, ये क्या हुआ, तो भाई इसके लिए तो मैं कुछ बता नहीं सकता। हाँ, कुछ बच्चे भी कहेंगे कि हो सकता है उसने सपना देखा हो, या ये उसका ख्याली पुलाव जिसको बोल सकते हैं हो। तो व्हाट यू कैन से इट इज़ नॉट बेस्ड ऑन माई माइंड, इट इज़ नॉट बेस्ड ऑन माई थॉट। सो बच्चों, इस तरह से ये वीडियो समाप्त होती है। आज शायद आपको एक कहानी समझ में आ गई होगी। साथ ही साथ इसके क्वेश्चन आंसर को मैं एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उससे लर्निंग कर सकते हैं। ओके बच्चों, थैंक यू वेरी मच।